आज मैं आपको बताने जा रही हूँ लगातार चल रही खांसी और जो कफ हो जाता है उससे कैसे छुटकारा पाएँ। आप बस एक बार अगर आपने इसको खा लिया तो आपको इससे बहुत ज़्यादा राहत मिलने वाली है। इस रेमेडी में न तो आपको इसको बना के रखने का झंझट है, न भुनने का झंझट है। बिल्कुल सिंपल और रामबाण सा आज की रेमेडी है जो मैं बता रही हूँ। जब भी आपको कभी ऐसा लगातार खांसी चलती है, जैसे आप रात में सोते हैं तो एकदम से खांसी उठ जाती है और लगातार आती रहती है, तो ये उपाय ज़रूर करें, आपको तुरंत लाभ मिलेगा। जो खांसी रात में शुरू होती है, ठंड के मौसम में बहुत ज़्यादा परेशानी वाली खांसी होती है, जो रुकने का नाम नहीं लेती है, लगातार चलती रहती है, उसके लिए एकदम रामबाण इलाज है ये। तुरंत उससे आराम मिलेगा। बेहद ही कारगर नुस्खा है ये और ये बिल्कुल आजमाया हुआ नुस्खा है। एक बार में इसको आपको फ़ायदा मिलेगा और ऐसा लगेगा ही नहीं आपको कि आपको जो है खांसी आई थी कभी। आप इन नुस्खे को दिन में भी इस्तेमाल कर सकते हो। जब आपको खांसी आए तो आप कर सकते हो आप इसका इस्तेमाल। तो चलिए इस नुस्खे की पूरी विधि मैं बताती हूँ, कैसे बनाना है, कितना मात्रा लेनी है, कैसे खाना है, कब खाना है, कितना खाना है। तो पूरी पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में देती हूँ आपको। इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए हल्दी। वही हल्दी जो कि हम अपने खाने में यूज करते हैं, वही हल्दी चाहिए। और आपको पता ही है कि जो हल्दी होती है उसमें जो है एंटीबायोटिक होती है, एंटी फंगल होती है, एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है, जो कि बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। ये खांसी जुकाम के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। ये जो रेमेडी है हम बस दो चीज़ों से बनाएंगे। दूसरा है हमारे पास शहद। तो हमें हल्दी लेना है और शहद लेना है। इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें न तो भुनने का झंझट है, न पकाने का झंझट है। सिर्फ हमें इसको मिलाना है और उसको खाना है। इसको बनाने के लिए हमें 1 चम्मच शहद लेना है और 1/4 हमें हल्दी लेना है। इन दोनों चीज़ों को लेके हमें मिला लेना है, अच्छे से हमें मिक्स करना है। आगे मैं बताऊंगी कि इसकी मात्रा कितना लेना है। इस रेमेडी को बनाने के लिए जो हल्दी है वो हमको, जो हम स्पून खाना खाते हैं वो लेना है। उससे हमको जो है आधा चम्मच से कम 1/4 लेना है, ज़्यादा मात्रा नहीं लेनी है। ये जो रेमेडी मैं बताई हूँ एक बार लेने के लिए। और क्योंकि इसको बनाने में कोई टाइम नहीं लगता है, मिनटों में आप इसको बना सकते हैं। आप चाहे तो इसको बना के रख भी सकते हैं 2 से 3 दिन के लिए, लेकिन इसमें कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो फिर आप तुरंत बना के इसको ले तो भी बहुत अच्छा है। पहले हम लेंगे 1/4 चम्मच हल्दी। अब उसमें शहद मिलाएंगे। शहद हमको एक साथ नहीं मिलाना है, थोड़ा थोड़ा करके मिलाना है। आप एक साथ मिला देंगे तो ज़्यादा हो जाएगा या फिर कम हो जाएगा, तो इससे अच्छा है कि आप थोड़ा थोड़ा मिलाते जाएं। और एक ऐसी कि सबकी चम्मच जो होती हैं छोटी बड़ी होती हैं, तो आप उसमें थोड़ा थोड़ा मिलाएंगे तो आपको पता चलेगा। इससे मात्रा उसकी ज़्यादा भी नहीं होगी और कम भी नहीं होगी। तो इसमें आधा चम्मच शहद डालें और उसको मिलाएं। अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा कम लग रहा है, ड्राई हो रहा है, तो थोड़ा और मात्रा उसमें शहद की मिक्स कर दें। तो हम इस तरीके से किसी भी चीज़ की मात्रा कम ज़्यादा नहीं होगी और परफेक्ट बनेगी रेमेडी। जो दूसरी रेमेडी है उसमें तो शहद भी नहीं लगेगा। तो अब जो है हम इसकी मात्रा देख लेते हैं, कैसे लेना है, कितना लेना है। अब 1 चम्मच बन के ये तैयार हो गया है। तो आपको खाना ऐसे है कि आप चम्मच में लीजिए और उसको एक साथ आपको नहीं खाना है, आपको थोड़ा थोड़ा खाना है। थोड़ा सा खाया, थोड़ा रुक गए, थोड़ा खाना है, थोड़ा रुक गए। क्या होता है कि अगर हम गले खाते हैं तो हमारे गले में जाना चाहिए, गले में लगना चाहिए, लार्वा के साथ मिलना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम बस ऐसे करके निगल गए, तो फिर ये फ़ायदा नहीं करेगा। आपको क्या करना है, थोड़ा सा चाटना है, उसको मुंह में थोड़ी देर रहने देना है, गले तक अच्छे से जाने देना है। उसके बाद हमको थोड़ा सा और चाटना है। तो इस तरीके से हम 3 4 5 बार में इस पूरे 1 चम्मच में को हम ख़त्म करेंगे।
खांसी को तो ये रेमेडी तुरंत बंद कर देती है। अगर मान लीजिए आप रात में सो रहे हो और आपको अचानक से खांसी आ जाती है जो कि आपको रुक ही नहीं रही है, तो बस इसको तुरंत बनाइए और आप चाट लीजिए। फिर देखिए कि आपकी जो खांसी है वो एकदम गायब हो जाएगी। इसको आपको ऐसे खाना है जैसे आप टॉफ़ी खाते हैं और उसका रस धीरे धीरे जाता है अंदर, उसी तरीके से आपको इस रेमेडी को खाना है। बस ध्यान रखना है एक बात का कि इसको लेने के बाद आपको पानी नहीं लेना है। अगर पानी आप ले लेते हैं तो फिर ये आपको फ़ायदा नहीं करेगा रेमेडी। इस रेमेडी को अगर आप दिन में भी लेते हैं चाहे रात में लेते हैं, जब भी लेते हैं तो इसको खाने के बाद आपको आधा 1 घंटे तक पानी आपको नहीं पीना है। अगर पानी आप पीते हैं तो फिर उसका फ़ायदा आपको नहीं आएगा। दूसरी रेमेडी मैं आपको बताती हूँ। दूसरी रेमेडी में हमें लेना है काली मिर्च। काली मिर्च के दाने लेने हैं और इसका हमें यूज़ करना है। अगर आपका गला छिल जाता है, लगातार खांसी चलती रहती है, खाँस-खाँस के गला एकदम ख़राब हो जाता है, तो आपको ये रेमेडी भी ट्राई करना चाहिए। कैसी भी भयंकर खांसी हो तुरंत बंद हो जाएगी। इसके लिए आपको 2 काली मिर्च लेना है। काली मिर्च को मुंह में डाल के और हल्का सा उसको चबा के और उसका रस आप गले में जाने दें। फिर आप देखेंगे कि खांसी तुरंत बंद हो जाएगी। और इसको आप कंटिन्यू 3-4 दिन तक आजमा लेते हैं अगर, तो आपका जो खांसी है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। अगर आपको ज़्यादा खांसी होती है तो आप इसको दिन में भी ले सकते हैं, सुबह शाम दोनों टाइम लें। अगर किसी को सूखी खांसी है तो बस ये ध्यान रखना है कि इसको घी में भूनने के बाद इसको खाना है तो ज़्यादा फ़ायदा करेगा। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी खांसी को एकदम ख़त्म करने की रेमेडी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल ही। मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। थैंक यू।